हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल सोनिया की रसोई रेसिपी में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सर्दियों का मौसम शुरू हो गया है। इस समय मार्केट में बहुत ही अच्छे आंवले आ रहे हैं। काफ़ी मात्रा में आंवले मिल जाते हैं हमें। ये ताज़े आंवले हैं। आंवले में बहुत सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं, इसलिए हमें साल भर ही आंवले को स्टोर करके खाना चाहिए। आप किसी भी प्रकार से आंवले को कैंडी बनाकर या अचार बनाकर किसी भी प्रकार से आप स्टोर कर कर रख सकते हैं। आज हम बिना धूप में सुखाए आंवले की बहुत ही टेस्टी कैंडी बनाएंगे। कैंडी बनाने के लिए हमने यहाँ पर 8 आंवले लिए हैं। आप जितनी भी आंवले की कैंडी बनाना चाहें आप उतने ले सकते हैं। आंवले को हमें डायरेक्ट उबालना नहीं है, हम इन्हें स्टीम करेंगे। उबालने से इसके पोषक तत्व पानी में निकल जाते हैं, इसलिए हम इसे स्टीम करके पकाएंगे। स्टीम करने के लिए हमने एक कढ़ाई में पानी गर्म करने के लिए रख दिया है। इस पर हम एक जाली सेट कर देंगे। अगर आपके पास स्टीमर है तो आप उसमें भी स्टीम कर सकते हैं। हम सभी आंवलों को इसमें रख देंगे। आलू को हम 10 मिनट तक मीडियम टू हाई फ्लेम पर स्टीम कर लेंगे। इन्हें हमें ढककर स्टीम करना है, तो एक ढक्कन ले लें, उससे हम इसको कवर कर देंगे ताकि ये जल्दी से तैयार हो जाएं। आलू को स्टीम होते हुए 8 मिनट हो गए हैं। एक बार हम इन्हें चेक कर लेते हैं। ये आंवले थोड़े पक चुके हैं, थोड़े अभी बाकी हैं, तो थोड़ा सा और हम इन्हें ढककर पका लेंगे। 4 मिनट और हो चुके हैं, इन्हें हम चेक कर लेते हैं। आंवले हमारे अच्छे से पककर तैयार हो गए हैं। इनको पकाने में हमें 12 मिनट का टाइम लगा है। सभी आंवलों को हम एक प्लेट में ठंडा होने के लिए निकाल लेंगे। आलू को हमने एक प्लेट में निकाल लिया था। 10 मिनट हो गए हैं, ये अच्छे तरीके से ठंडे हो गए हैं। इतने ठंडे हो गए हैं कि हम इन्हें हाथ से छू सकते हैं। तो हम इनकी कलियां अलग कर लेंगे और इसकी गुठलियों को अलग कर कर तैयार कर लेते हैं। आंवले आसानी से हाथ से अलग हो रहे हैं। अगर आप चाकू की मदद से करना चाहें तो आप चाकू की मदद से भी कलियां निकाल कर तैयार कर सकते हैं। आप इन कलियों से अचार बनाकर भी तैयार कर सकते हैं। ये ताज़ा अचार खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। अभी हम कैंडी बनाएंगे। सभी कलियां हमारी आंवली से निकल गई हैं। यहाँ पर हम एक मिक्सी का जार लेंगे। हमें इन सभी आंवलों को अच्छे तरीके से पीसना है। इसमें हमें पानी का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना है। इन्हें हमें बिना पानी के पीस कर तैयार करना है। यहाँ पर हमने 2 इंच अदरक का टुकड़ा लिया था, जिसे हमने किस लिया है। हम इसे भी डाल देंगे। स्वादानुसार हम इसमें नमक डाल देंगे। इन सभी चीज़ों को हमें एक पेस्ट बनाकर तैयार करना है। आप इसमें पानी ना डालें, ज़रूरत लगे तो आप इसमें थोड़ी सी चीनी डालकर पीस सकते हैं। हमने ये आंवले का पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया है। आप देख सकते हैं कितना स्मूथ पेस्ट बनाया है। आपको भी इसी प्रकार का पेस्ट बनाना है। मैंने पानी का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं किया है इसमें। अब हम आंवले की कैंडी बनाना शुरू करते हैं। कैंडी बनाने के लिए हमने कढ़ाई रख ली है गैस पर गर्म होने के लिए। जो आंवले का पेस्ट बनाया था वो सारा हम कढ़ाई में डाल देंगे। पेस्ट के साथ ही साथ हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। इतने आंवलों के लिए हमने 1.25 कप चीनी लेनी है। गैस की फ्लेम को हम मीडियम टू लो रखेंगे। इन दोनों चीज़ों को मिला देंगे। ये चीनी मेल्ट हो जाएगी। आंवले के पेस्ट को हमें चीनी के साथ इतना पकाना है कि ये कढ़ाई छोड़ने लगे। इसको पकने में 20 से 22 मिनट का टाइम लग जाता है। एक कप हमने चीनी पहले डाल दी थी, पूरी हमने ये 1.25 कप चीनी ली है। इतने आंवलों के लिए 1.25 कप चीनी पर्याप्त है।
चीनी भी मेल्ट होना शुरू हो गई है। इसे हम चलाते हुए अच्छे तरीके से पकाते जाएंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम ही रखें, मीडियम टू लो रखें, हाई ना करें, नहीं तो ये थोड़ा सा जलने लगता है। काफ़ी हद तक आंवले का पेस्ट पक चुका है। इस समय हम इसमें कॉर्नफ्लोर पाउडर ऐड करेंगे। एक कटोरी में हम एक छोटा चम्मच भर के कॉर्नफ्लोर पाउडर डाल दें। हमें इससे ज़्यादा नहीं डालना है। इसमें हम थोड़ा पानी डाल देंगे। पानी भी थोड़ा ही डालें, नहीं तो हम आंवले के पेस्ट में इस पानी के घोल को डालेंगे तो इसे पकाने में ज़्यादा समय लगेगा, इसलिए पानी थोड़ा डालें। इसकी वजह से आंवले का जो पेस्ट है उसमें ज़्यादा थिकनेस आ जाएगी, इसलिए हम कॉर्नफ्लोर पाउडर डाल रहे हैं। इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। इसमें हम 1 चम्मच नींबू का रस डालेंगे। जो हमने चीनी डाली थी वो अक्सर ठंडा होने के बाद क्रिस्टलाइज हो जाती है, इसलिए हम इसमें 1 चम्मच नींबू का रस डाल देंगे। नींबू के रस को भी हम अच्छे तरीके से इस पेस्ट में मिक्स कर देंगे। इस समय पर हम इसमें 1 चम्मच घी डालेंगे। घी से इस कैंडी में अच्छी सी शाइन आ जाएगी। इन सभी चीज़ों को मिक्स करते हुए हम थोड़ा सा और पकाएंगे इस पेस्ट को। पेस्ट को पकाते हुए 15 से 17 मिनट हो चुके हैं। काफ़ी हद तक ये पेस्ट कढ़ाई छोड़ने लगा है। जब भी आप कोई भी कैंडी बनाएं तो अक्सर नॉन स्टिक कढ़ाई या पैन में ही बनाएं। मैंने ये कढ़ाई ली है, लेकिन ये थोड़ी सी कम नॉन स्टिक है, मतलब ख़राब हो चुकी है ये कढ़ाई, तो मुझे बनाने में थोड़ा दिक्कत हुई। इसलिए आप प्रॉपर नॉन स्टिक जो कढ़ाई हो उसी में बनाकर तैयार करें। यहाँ पर हमने गैस की फ्लेम को ऑफ कर दिया है। इस पेस्ट को हम थोड़ा ठंडा होने देते हैं। पेस्ट थोड़ा ठंडा हो चुका है। यहाँ पर हमने एक पेपर लिया है, ये बटर पेपर है। इसमें हम थोड़ा सा घी लगा लेंगे। आप चाहें तो कैंडियों को कोई और शेप देना चाहें तो ठंडा होने के बाद आप इनकी बॉल्स बना लें और शुगर में पिसी हुई चीनी में थोड़ा सा उसको कोटिंग कर दें, तो उसकी छोटी छोटी सी बॉल्स बनकर भी तैयार हो जाएंगी। यहाँ पर हम इसे जमा रहे हैं, तो आप किसी भी थाली या बर्तन में भी सेट कर सकते हैं। ये थोड़ा ठंडा हो चुका है, इतना ठंडा हो चुका है कि हम इसे हाथ से छू सकते हैं, तो हम इसे फैला देंगे। इतना हमने फैला लिया है। बाद में हम इसे बेलन की सहायता से थोड़ा सा और पतला कर देते हैं। यहाँ पर हमने पतला कर लिया है। 2-5 मिनट इसे रेस्ट होने दें। रेस्ट के बाद हम इसे कट करेंगे, तो चाकू की हेल्प से इसमें छोटे छोटे से निशान लगा लें। आप जिस भी शेप में काटना चाहें आप काट सकते हैं। चाकू में ये थोड़ा सा चिपकता है, तो आप चीनी में चाकू को कोट कर लें, फिर इसको कट करें तो ये अच्छे से कट हो जाएगा। चाकू से हमने सभी निशान बना लिए हैं। हम इनके पीसेस तोड़ लेंगे। कुछ पीसेस हमने इधर कट कर लिए हैं। इसको हम पिसी हुई चीनी में थोड़ा सा कोट कर देंगे। अगर आप ऊपर से चीनी में कोट करना नहीं चाहते हैं तो आप ऐसे ही एक एयर टाइट कंटेनर में भर के इसे स्टोर कर सकते हैं। ये सालों साल बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। कभी भी आपको सर्दी या गले में खराश लगे तो आप एक कैंडी को खा सकते हैं, इससे बहुत ही आराम मिलता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू। थैंक्स फॉर वॉचिंग।